हाय दोस्तों, मेरे पास एक फ़ोन आया Realme Y2 का, जिसका मेन प्रॉब्लम है अपने आप स्विच ऑन ऑफ हो रहा है। तो इसका प्रॉब्लम देखते हैं, खोल के पहले मोबाइल क्या निकलते हैं कि इसका ज़्यादातर प्रॉब्लम आता है शॉर्टिंग का, जो पावर बटन शॉर्ट हो जाने से कारण ये वो होता है। तो ठीक है, पहले निकाल के देखते हैं फ़ोन। फ़ोन ऑन हो गया भाई लोग। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना। बाय।